लिए तो आज टोटली देसी स्टाइल से लंच बॉक्स है। इसमें मैंने अजवाइन, नमक, तेल और कस्तूरी मेथी डाल दिया था, कस्तूरी मेथी का पत्ता। तो 4 पूड़ी मैंने दे दिया, इनफ है। तो पूड़ी के साथ आलू का कॉम्बिनेशन बहुत ही अच्छा होता है, एकदम तड़का मार के एकदम देसी स्टाइल में मैंने ये आलू का भुजिया बना दिया है। देखिए देखने में कितना प्यारा। तो दोस्तों आलू का भुजिया है और यहाँ पे ये पूड़ी है और यहाँ पे स्वीटनेस मिठाई में मैंने सफ़ेद रसगुल्ला और ब्लैक जामुन, 2 चॉकलेट दे दिए हैं, किंडर जॉय, मिल्की बार, और साथ ही साथ मैंने मैंगो को अच्छे से काट के फ्रिज में रखा था, वो दे दिया है ठंडा ठंडा एकदम। और उसने मुझसे आज स्प्राइट की डिमांड की थी, तो स्प्राइट दोस्तों के साथ एंजॉय करेगी। अगर आपको ये लंच बॉक्स की रेसिपी अच्छी लगी तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, नहीं हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मेरे इस वीडियो को देखने के लिए दिल से धन्यवाद।